हाय दोस्तों, आपको याद है मैं पिछले वीडियो में मैंने कहा था ऑब्स्ट्रक्टिव स्लीप अपनिया, इसके बारे में मैं बताऊंगा। अगर आपकी स्नोरिंग घराटे, जिसको गुरुगु बोलते हैं तेलुगु में, अगर ये बहुत ज़्यादा तेज़ है और सीटी जैसा बज रहा है और बहुत ज़ोर ज़ोर से आप घराटे ले रहे हो, इसका मतलब ये है कि आपके नेज़ल, नाक में जब सांस ले रहे हो वो पार्शियली खुला है और पार्शियली बंद है, जिसकी वजह से आपको ज़्यादा घराटे ले रहे हैं। अगर ये केस है आपके साथ तो आप तुरंत डॉक्टर से कंसल्ट कीजिए, बिकॉज ये इस वजह से आपको शायद डायबिटीज भी हो सकता है, या हार्ट का प्रॉब्लम भी हो सकता है, या हाई ब्लड प्रेशर भी हो सकता है। तो इसे इजी मत लीजिए, तुरंत डॉक्टर से कंसल्ट कीजिए। आजकल बहुत सारे इक्विपमेंट्स भी मिलते हैं जिसकी वजह से आपको सुधार हो सकता है, तो इसे लाइट मत लीजिए। याद रखिए, स्वस्थ रहे, व्यस्त रहे, मस्त रहे, क्योंकि हेल्थ है तो सब है।